मॉर्निंग गाइस, आज मेरे दिन की शुरुआत होती है इस प्यारे से बर्ड के साथ। फिर मैं चला जाता हूँ ड्यूटी में, जल्दी से जाके राइस के लिए पानी चढ़ा देता हूँ और मैं जल्दी जल्दी से काम को स्टार्ट कर लेता हूँ। मैं सबसे पहले ब्रेकफास्ट बनाने लगता हूँ। आज ब्रेकफास्ट में एग बुर्जी बन रहा है। इसके लिए मैं सबसे पहले एग बुर्जी के लिए वेजिटेबल को सौते कर लेता हूँ और जल्दी जल्दी से सौते किए वेजिटेबल के अंदर अंडे को तोड़ के डालने लगता हूँ। बहुत दिनों बाद हमारे यहाँ एग बुर्जी बन रहा है। इतने दिन शीरा, छोले, टूना फिश यही सब बन रहा था। इसके लिए आज हमारे स्टाफ ने बोला कि एग बुर्जी बनाओ, इसलिए आज मैं एग बुर्जी बना रहा हूँ। मैं सारे अंडों को तोड़ने के बाद में अच्छे से इसको ड्राई कर लेता हूँ। फाइनली हमारा एग बुर्जी हो जाता है ड्राई और मैं चला जाता हूँ रमजान स्पेशल स्वीट कुनाफा बनाने के लिए। वीडियो अगर पसंद आए तो सब्सक्राइब फॉलो जरूर कर लेना। फिर मिलते हैं अगले वीडियो में। बाय बाय।